कैलकेरिया फ्लोर आपको ऐसी कंडीशन पे लेना है अगर आपके घुटने की हड्डी में डिफेक्ट हो चुका है, वहाँ की जो हड्डी है काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो गई है, अल्सरेशन होने लगा है, सुबह जब आप सो करके उठेंगे तो काफ़ी ज़्यादा आपको दर्द बना रहेगा, जब आप चलेंगे तो कुछ आपको रिस्पांस मिल जाएगा, कुछ आराम मिलेगा, लेकिन फिर अगर आप लंबे समय तक चलते रहेंगे तो दर्द आपका काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। अगर ऐसी कंडीशन आपके साथ भी बनी हुई है तो कैलकेरिया फ्लोर 6x में बायोकेमिक में 4-4 टैबलेट दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम आपको लेना है।